तो हेलो गाइस, मेरा नाम है निखिल और आप देख रहे हैं टेक्निकल दो वेज यूट्यूब चैनल। सो गाइस, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए। सो गाइस देखो, मैं आज की इस वीडियो में बताऊं कि गाइस हम रिंगटोन कैसे सेट करें। गाइस रिंगटोन तो बनती होगी, लेकिन गाइस इनकमिंग वाली नहीं आती, आउटगोइंग वाली नहीं आती। जैसे गाइस किसी को कॉल करते हो तो भाई रिंगटोन बजती है रिंग की जगह। सो गाइस हम वही सेट करके दिखाएंगे। सो गाइस उसके लिए एप्लीकेशन की कुछ ज़रूरत नहीं है। अगर आप जियो के यूज़र हैं तो बिल्कुल फ्री में। जी हाँ गाइस, नहीं तो भाई कई लोग बोलते हैं एप्लीकेशन इंस्टॉल करो प्ले स्टोर से, भाई एम बी बर्बाद करो क्यों बिना मतलब में। नहीं गाइस, हम डायरेक्ट अपने माई जियो ऐप पे जाते हैं। गाइस गाइस आपके इनकमिंग आएगी एंड गाइस आपको कोई कॉल करेगा तो उसको रिंगटोन नहीं देगी। सो भाई आपको डायरेक्ट मिलेगा। सो भाई देखो, मैं खुल जाता हूँ, ओपन हो जाता हूँ। सो भाई देखो, मतलब हम ये थोड़ा नीचे आते हैं। देखो नीचे आने के बाद कहते हैं ऑप्शन वाले का, तो हम जाते हैं। बस नीचे आएंगे, देखो ये यहाँ लिखा है ट्रेंडिंग नाउ पे, और यहाँ लिखा है देखो यूज डिटेल रिचार्ज फॉर अ फ्रेंड, जियो ट्यून्स, हेल्प एंड सपोर्ट, गेट जियो सिम, गेट जियो फाइबर। सो हम जियो ट्यून पर जाएंगे। गाइस हम जियो ट्यून पर जाने के बाद देखो हमको जॉन सी भी रिंगटोन, भाई इतनी सारी हैं भाई, सर्च भी कर फ्री ट्रू 5G जौन सी चाहिए आपको। देखो कोई संकट चाहिए, कोई सी भी यानी आप सर्च कर सकते हैं। यहाँ सर्च का ऑप्शन में है, मिल जाएगा आपको। जैसे कि आपको बता देता हूँ मैं, कोई सी भी देखो, मतलब चलाऊंगा नहीं ये, इस पर ऐसे क्लिक करेंगे और यहाँ लिखा है देखो, ऐसे क्लिक कर देते हैं एंड जी हाँ 26 सेकंड की है। सो हम देखो हम आपको करके बता देते हैं। देखो मैं आपको बता देता हूँ मैं कौन सी रिंगटोन, नहीं हम फॉर एग्जांपल हम जी कर दो, इस पे गए, ये तेरे साथ हूँ मैं, इस पर थ्री डॉट पे क्लिक करें। थ्री डॉट पे यहाँ लिखा है सेट जियो ट्यून, सेट जियो ट्यून पर हम क्लिक कर देंगे। गाइस देखिए होस्ट ना कोई ठीक नहीं, गाइस हम जी सेट जियो ट्यून पे हम क्लिक कर देते हैं। और गाइस हमको बस इतना ही करना है, हम बैक हो जाएंगे। देखिए हमारा नंबर लिख के आ गया लास्ट में, जिस नंबर पे करना था। अब देखो गाइस यहाँ लिख कर आ गया होगा, देखो गाइस रिचार्ज में भी आ गया है लिख कर। मैं आपको बता देता हूँ मैसेज में आपको बता रहा हूँ मैं। देखो ये आ गया है, डियर कस्टमर, as per your request your जियो ट्यून सॉन्ग हैज़ बीन चेंज्ड फॉर योर जियो नंबर। गाइस इतने नंबर पर ₹4 टू डिटेक्ट, प्लीज़ कॉल टू SMS स्टॉप रिंगटोन के लिए हमें इस नंबर पे कॉल करना होगा तो हमारी रिंगटोन स्टॉप पे आएगा। इस वीडियो कैसी लगी यार, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।